पेट को अंदर खींचो, पेट को खींचो। है ना, तो ये पूरी स्पाइन बैलेंस में है और स्कॉलियोसिस भी सीधा हो रहा है। देखिए कितने टाइम दोनों हुए 6 मंथ्स कैसे शुरू हुआ? अचानक ही हुआ था। पेन कहाँ पे आता है? सर्वाइकल पार्ट पे रहता है यहाँ पे, उसके लंबर वाले में होता है। इलाज क्या क्या लिया? हमने तो ऐसे मेडिसिन चली थी, दवा और फिजियोथेरेपी कराई थी। ये हाथ का मूवमेंट करें कोई प्रॉब्लम आती है? हाथ तो सही जा रहा दोनों हाथ एक बार ऊपर लेते हैं, सही जा रहा है ना? है, सही जा रहा है। ठीक है, इस तरफ घूमेंगे। अगर अपन अभी यहाँ से चेक कर रहे हैं तो आपका ये शोल्डर जो है ऊपर है और यहाँ स्पाज़म फील हो रहा है आपको? ये साइड ऊपर है, ये साइड नीचे फील हो रही है आपको? महसूस होता है। जब दूसरा हम देखें तो यहाँ पे एक कर्व आ रहा है, ये हम सीधी क्रीज देख पा रहे हैं यहाँ पर, इस तरफ नहीं। ये थोड़ा सा हाइकिंग में है, आपको फील हो रहा है ये? हाँ, ये फील होता है। अच्छा, चलते हैं तो और क्या तकलीफ आती है? ये मतलब ये राइट पैर में हल्का दर्द होता है। अच्छा, ये राइट घुटने पे दर्द होता है? अच्छा, एक और चीज मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि पहले तो नहीं था एक्सीडेंट के? एक्सीडेंट के पहले ऐसा सब नहीं था? ऐसा नहीं, तभी आप सही चलते थे, घुटने में कहीं दर्द नहीं होता? अभी आप पीछे हाथ लगा के बताएं दर्द कहाँ कहाँ होता है? एक तो यहाँ पे दर्द होता है, ठीक है, और ये जो है यहाँ पे दर्द होता है। अच्छा, और राइट घुटने पे दर्द होता है? हाँ, राइट पे होता है। ये इसके होते हुए दर्द दिख रहा है तो नीचे एंकर तो ये तो लेफ्ट साइड है, तो लेफ्ट घुटने में होता है कि राइट राइट? घुटने में राइट वाले जिसमें पूरा जोड़ पड़ता है ना राइट में, हाँ वो लेफ्ट में यहाँ से हिप्स होते नीचे एंकर तक दर्द है। ठीक है। अगर हम अभी चेक करें ना तो ये हिप तो हमें फील हो रहा है, यहाँ पर ये हिप की प्रेस है, हाँ यही ये हिप भी यहाँ पर शिफ्टेड है, एक तरीके से ग्लूटियल मसल ही नहीं है यहाँ पर, देख रहे हैं? हाँ इसी जगह। आपको यहाँ दर्द होता है? हाँ ये इसी जगह। हाँ, तो ट्रॉमा के बाद में आपके साथ ये प्रॉब्लम हुई है ना? हाँ, ट्रॉमा से पहले आपके साथ ऐसा नहीं था? यहाँ पे कहीं दर्द होता है? यहाँ पे नहीं होता है। यहाँ पे कहीं नहीं होता है। यहाँ दर्द होता है? यहाँ नहीं होता है। यहाँ यहाँ नहीं होता है। सामने देखिए, इधर राइट शोल्डर में होता है। राइट शोल्डर में होता हल्का है। पेन बना रहता है मतलब मसल। ठीक है। एक्चुअल में आप राइट हैंडेड है या लेफ्ट हैंडेड है? अभी तो राइट हैंड। तो हम जो राइट हैंडेड होते हैं ना, हमारा कॉमन कंपनसेटरी पैटर्न ऐसा होता है कि हमारा बॉडी का वेट लेफ्ट साइड में आता है, ठीक है? तो आपका ये पेल्विस जो है उसका कंप्रेशन इस तरफ हो गया है, सारा वेट आपके राइट पे आ रहा है, इस वजह से प्रॉब्लम आ रही है। ये वाली साइड आपकी ऊंची है, लेफ्ट साइड आपकी ऊंची, राइट साइड नीचे। अब अपन यहाँ से देख रहे हैं सारे वर्टिकल नॉर्मल है, यहाँ पर देखेंगे वर्टिकल, यहाँ पर नॉर्मल गैप है और यहाँ जहाँ पेन बता रहे हैं इस जगह पर यहाँ कंप्रेशन दिख रहा है, जो गैप बना। हाँ ये आप देखो ये टेढ़ा पड़ा है, ठीक है? फर्क दिख रहा है आपको? दूसरा अगर अपन इन दोनों की बात करें तो हमारा पेल्विस जो है वो इस तरफ ऊपर है ना, तो ये पेल्विस ऊपर होने से सारा लोड इस तरफ आ रहा है। और वर्टिब्रा इन सबको भी देखो और ये नीचे सैक्रम पूंछ को भी देखो, सारी आपस में कितनी उलझी हुई है, आपको समझ में आ रही? ठीक है, अब अपन आपके पेल्विस पे चेक करते हैं। अपन अगर पेल्विस को चेक करें तो पेल्विस में अपन साफ देख सकते हैं। अगर फीमर को अपन चेक करें तो ये आपका लेफ्ट साइड नीचे, ये सारा लोड लेफ्ट साइड वाला नीचे ले रहा है। जैसा हमने एक्सरे में देखा है ना, अपन का पूरा वेट बेयरिंग लेफ्ट में आ रहा है, लेफ्ट साइड पूरा नीचे आ गया, राइट साइड ऊपर है। तो जब हम दोनों सेक्रम्स को भी देख रहे हैं तो ये देखो, ये यहाँ और यहाँ, तो थंब की पोजीशनिंग से भी पता चल रहा है। दूसरा एक क्रीज तो साफ बताई रही है। रिलैक्स, पेनफुल
डायरेक्टली नहीं गिरेंगे। रिलैक्स मेरे भाई। एक बार चल के चेक करो। आओ एक मिनट उस तरफ देख। ये देखो, जब हमने इसको एडजस्ट किया है तो ये क्रीज भी थोड़ी सी कम होती है। रिलैक्स हो गया। ढीला छोड़िए। सहन कर गया था ना यहाँ पे ना, यहाँ से मैं देख पा रहा हूँ कि नेक भी ऐसी ट्विस्ट है थोड़ी सी, इसलिए आपको यहाँ पर हाँ ये मसाज में दर्द आता है ना, और इसकी वजह से सर में दर्द आता है तो बहुत नॉर्मल सी बात है। तो स्कॉलियोसिस जो होता है वो एक तो कंजेनाइटल होता है जन्म से, और कई बार ट्रॉमेटिक होता है, यानी बचपन में नहीं होता है और आफ्टर एक्सीडेंट हो जाता है। एंड अ कायरोप्रैक्टर कैन ट्रीट स्कॉलियोसिस। तो अगर प्रॉपर कोई बंदा मिलता है आपको तो आप स्कॉलियोसिस को भी ठीक कर सकते हैं। रिलैक्स। नेक में सही लग रहा है। सही। दोनों की सिमेट्रीज भी चेक करें ना, तो ये साइड ऊपर है, ये साइड नीचे, मतलब स्पाइन ट्विस्ट किया है, सिर्फ टेढ़ा नहीं हुआ है। ऊपर उठी, वापस जाइए और आइए, फिर पीछे वापस जाइए। तो मैं आपकी क्रीज पीछे की कम देख रहा हूँ पहले से। जब आप पहले आए थे और अभी में महसूस हो रहा है। हाँ, दोनों शोल्डर लेवल भी बराबर महसूस हो रहे हैं अभी। नेक भी सीधी है तो सर का दर्द भी थोड़ा फर्क पड़ता है इससे। अगर अपन इधर की हिप हाइकिंग एक्सरसाइज करेंगे एमईटी में तो फर्क पड़ेगा। इस पैर को ऊपर उठा, गुड। वापस से करो, देखिए लाओ, गुड। करो, देखिए, गुड। अब देखो, क्योंकि ये मांसपेशी कमजोर है, इसने काम किया, तो अगर स्ट्रेंथ ट्रेनिंग देंगे ना तो ये सही हो जाएगा। तो अगला सेशन हम आपके साथ कसरत का रखेंगे। बहुत बढ़िया। जब कर रहे हैं ना तो ये पूरी स्पाइन बैलेंस में और स्कॉलियोसिस भी सीधा हो रहा है। देखिए, करो, सीधा हो रहा है, शोल्डर बैलेंस है, वापस उल्टे आइए। फील करते हैं, तो अगर इस तरीके की रोटेटरी एक्सरसाइजेस होगी तो फर्क पड़ेगा। आप देख रहे हो, आप जो कर रहे हैं बहुत अच्छा कर रहे हैं, तो अपने शोल्डर को नीचे नहीं ला रहे हैं। हाँ, नहीं, ये हाथ तो ऐसे ही रहेगा और ये शोल्डर यहाँ से नीचे आएगा। तो अगर आप बैलेंस करेंगे तो धीरे धीरे समझ में आ जाएगा। आपको थोड़ी कसरत समझ में आई, बाकी और आपके स्पाइन पर लोड पड़ा। अभी ऐसे ही पकड़ी, ऐसे आप आगे आओ, एक बार देखना यहाँ से, मिरर में स्पाइन जो है वो पूरी इस तरफ टेढ़ी जा रही है, तो बैलेंसिंग करेंगे तो इस तरफ को थोड़ा नीचे करना पड़ेगा एक्सरसाइज। तो ये एक्सरसाइज बैलेंस में करेंगे तो ये स्पाइन सही हो जाएगा।
आएगा कुछ मत करो, सिंपल ये हाथ से इसको नीचे लेके और ऊपर लो, ये चीज तो कर सकते हो। और ये साथ में ये पीछे और ये आगे, ये तो कर सकते हो बैलेंस में। ये वाली एक्सरसाइज करो, वो वाले बात। पैर खोलो, हाथ ऊपर, हाँ हाँ। तो रात में घुटने नहीं मोड़े, घुटने मोड़ के ऐसे बैठने की करनी, फिर उठना। ये देखो, ये पूरी की पूरी जो है, हाँ आराम से, हाँ, कोई बात नहीं, प्रैक्टिस करिए। साथ में अगर ये हाथ भी मिलता है ना अपना, हाथ का भी मूवमेंट साथ में सिंक्रोनाइज होता है। और अगर हम ऐसे खड़े में करें तो और बात बन जाएगी। पर अभी बेसिक से शुरू करें, कोशिश करिए थोड़ी बहुत। गुड, क्या बात है, पकड़ लिया आपने। फील हो रहा है, स्पाइन मूव हो रही है, फील हो रहा है। ठीक, और नहीं क्या? ठीक है, घुटनों को ही करोगे, ये वाला पोर्शन ऊपर उठेगा, यहाँ से सीना चौड़ा रहेगा ऐसे, ठीक है, यहाँ से ऊपर जी, ऐसे। हाँ ऊपर उठ के, बस थोड़ा नीचे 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 नीचे, इसको घुमाओ, होल्ड करो होल्ड करो होल्ड करो, होल्ड। पेट को अंदर खींचो, पेट को खींचो, शाबाश, खींचो पेट को, खींचो। होल्ड। कल से आपने लाइन में फर्क देख रहे हैं? अच्छा, हाँ वापस जा, दिख रहा है फर्क आपको? आज आपको दिख रहा है फर्क? है सर, ये जो इतनी सारी थी अब यहाँ पे आने लगी है, ये सेट हो गया। अच्छा फाइन, ठीक हो, कोई दिक्कत तो नहीं? एक बार चलो, अभी आपको क्या फील हो रहा है? अभी आपको कैसा लग रहा है? सब सही लग रहा है? बॉडी बैलेंस में लग रहा है। बॉडी बैलेंस में लग रही है ना? अभी आप देखिए आपके शोल्डर्स कितने सही है, दोनों हाथ ऊपर ले जाइए।